ये सीताफल 4 1 kg के ऊपर है, डस्टबिन में फेंक दे रही मैं। तो किसी को देने से भी वेस्ट, उन लोगों की हेल्थ ख़राब होती। थोड़े अच्छे भी होंगे शायद इसमें, बट मैं रिस्क लेना नहीं चाह रही, फेंक दे रही। तो डस्टबिन में फेंक रही हूँ। देखिए मैं 4 उठा के रखी थी ना, वो 4 का हालत इस प्रकार है। ये थोड़ा अच्छे दिख रहे, बट ये बीज में सुराख है, तो 100% इसमें कीड़ रहता। ये देखने में अच्छे दिख रहे, बट पता नहीं इसमें कीड़ा है क्या कि। मैं तो फेंक दे रही है सब कुछ, हिम्मत नहीं हो रहा इसे खाने का। मेरे जैसे जल्दीबाजी कर कर मत ला लीजिए। सो बेटर टू थ्रो इट इन ए डस्टबिन।